प्याज के रस में मध मिलाकर पीने से कैसी भी सर्दी या जुकाम हो या खांसी हो, उससे 100% आपको छुटकारा मिल जाएगा। प्याज का उकाला पीने से किसी भी प्रकार का कफ हो, उससे छुटकारा मिलता है। नींबू के रस के अंदर उससे 4 गुना ज्यादा मध मिलाकर चाटने से बहुत आराम मिलता है। लौंग को मुंह में रखकर चूसने से फायदा पहुंचता है। काली मिर्च का पाउडर दूध में मिलाकर गर्म करके पीने से फायदा होता है। काली मिर्च का पाउडर शक्कर और मध में मिलाकर पीने से खांसी में फायदा मिलता है। 1 चम्मच मध और 2 चम्मच अदरक का जूस दोनों मिलाकर पीने से खांसी में राहत मिलती है। किशमिश और शक्कर दोनों मुंह में रख कर चूसने से खांसी में राहत मिलती है। ज़्यादा खांसी होने पर लहसुन को एक पोतली में भरकर उसको छीन करने के बाद उसमें से उसको सूंघने से खांसी में बड़ी राहत मिलती है। अनार की छाल को थोड़ा सा काट कर मुंह में रखकर चूसने से खांसी और जुकाम दोनों में राहत मिलती है। इमली के बीज को बराबर सेकने के बाद उसके ऊपर का जो परत है उसे निकालकर उसको बारीक कर दें और उसको घी और मध के अंदर डालकर थोड़ा थोड़ा सेवन करने से कफ के अंदर जो खून निकलता है उससे राहत मिलती है। 2-3 खजूर खाने के बाद उसके ऊपर से थोड़ा सा गर्म पानी पीने से कफ है वो पतला होता है और पतले कफ ज़्यादा तेजी से बाहर आते हैं और दमा से भी राहत मिलती है। गरम दूध में घी और हल्दी डालकर पीने से सर्दी खांसी में भी राहत मिलती है। पुदीने का रस पीने से भी राहत मिलती है। मध को दिन में थोड़ा थोड़ा कर 4 से 5 टाइम चाट कर खाने से कफ से छुटकारा मिलता है। चने को हल्के से भूनकर उसमें हल्दी मिलाकर और थोड़ा सा नमक डालकर खाने से सर्दी और खांसी में राहत मिलती है। हल्दी और सूंठ दोनों को अच्छे से मिलाकर उसमें थोड़ा थोड़ा मध डालकर चाटने से बहुत राहत मिलती है। सूखी हुई हल्दी को तवे में बराबर सेकने के बाद उसका लॉलीपॉप चूसने से सर्दी और खांसी में काफ़ी राहत मिलती है। गर्म पानी के साथ अजवाइन का सेवन करने से कफ, सर्दी और खांसी में काफ़ी राहत मिलती है। तुलसी के रस को शक्कर के साथ मिलाकर छाती में होने वाले दर्द से छुटकारा तो मिलता है और छाती में जमे हुए कफ, खांसी और सर्दी से भी छुटकारा मिलता है।